जब पूरा ध्यान अपने आप को बेहतर बनाने में लगा दोगे तो कौन क्या बोल रहा है इस पर ध्यान नहीं जाएगा। जो अपने आप को बेहतर बनाने में व्यस्त है उनको नहीं पड़ी कौन क्या बोल रहा है। जिनके पास बहुत खाली टाइम है उनको है वो क्या कर रहा है और ये क्या कर रहा है और वो क्या कर रहा है। ये खाली बैठे है ना, तब भगवान से कहना इनको काम दे दो भगवान प्लीज।